लाल तोता और उसका बच्चा बड़े बड़े पत्थरों से एक खूबसूरत घर बनाना शुरू करते हैं। बड़ा लाल तोता घर बनाने में बहुत मेहनत करता है और छोटा लाल तोता उसके लिए आइसक्रीम कुल्फी लेकर आता है। फिर जब घर तैयार हो जाता है तो बड़ा लाल तोता और उसका बच्चा नदी से बड़ी बड़ी मछलियां पकड़कर एक बाल्टी में भर लेते हैं। फिर वे मछलियों की बाल्टी घर ले जाते हैं और मछली पकाकर दोनों मजे से खाने लगते हैं। लाल तोते के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।